नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एसएससी ने सीएचएसएल और सीजीएल के रिजल्ट्स अनाउंस कर दिए हैं। अब आपका एसएससी सीएचएसएल का जो लास्ट फेस ऑफ एग्ज़ाम है, सिर्फ वही बाकी है, जिसमें क्या आता है आपका स्किल टेस्ट और आपका टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट में आपके दो तरीके के यहाँ पे एग्ज़ाम कंडक्ट किए जाते हैं। जिन लोगों का स्कोर लिस्ट 2 और लिस्ट 1 में है, जिन लोगों का नाम लिस्ट 2 और लिस्ट 1 में है, उन लोगों के लिए यहाँ पे डीसेट की परीक्षा कराई जाएगी और बाकी सब लोगों के लिए यहाँ पे टाइपिंग। और अभी एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जी हाँ, ssc.nic.in पर एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन अडेंडम यहाँ पर जारी किया गया है एसएससी के द्वारा सीएचएसएल 2017 को लेकर। सीएचएसएल 2017 की जो एक पोस्ट है बीआरओ के रिगार्ड में ये नोटिस यहाँ पे जारी किया गया। आइए देख लेते हैं कि ये नोटिस में क्या दिया गया है और क्यों ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, कि जो लोग सीएचएसएल की इस बार स्किल टेस्ट में फीचर करने वाले हैं, उन सब लोगों के लिए ये ऑफिशियल नोटिस क्यों इतना इम्पोर्टेंट है, वो बात कहीं ना कहीं आज हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। चलते हैं, देखते हैं इस नोटिस को आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ आप ये नोटिस कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ssc.nic.in पर आप लॉगिन कर सकते हैं और एसएससी की जो होम पेज का साइट का होम पेज है, वहाँ पर आप लेटेस्ट न्यूज़ के अंडर आप जैसे ही ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो आपको पहले 3 या 4 जो नोटिस हैं वो मई 17 2019 के, वो आपके सिलेक्शन पोस्ट से रिलेटेड है। और उसके बाद जो अडेंडम वाला नोटिस है, जी हाँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अडेंडम CHSL 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2017 फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, फिजिकल एंड मेडिकल स्टैंडर्ड फॉर द पोस्ट ऑफ एलडीसी इन बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन बीआरओ। जी हाँ, बीआरओ की जो पोस्ट है, यहाँ पर एक डिपार्टमेंट दिया गया है सीएचएसएल 2017 में, जिसके अंडर आपका एज एन एलडीसी आपका सिलेक्शन गारंटीड हो सकता है अगर आप स्किल टेस्ट क्वालिफाई करते हैं। तो इसके साथ साथ स्किल टेस्ट के साथ साथ आपको इनके फिजिकल पैरामीटर्स और जो मेडिकल टेस्ट्स हैं वो भी आपको फुलफ़िल करने होंगे। आइए देख लेते हैं कि इस नोटिस में क्या खास दिया गया है और ये नोटिस क्यों इम्पोर्टेंट है आपके लिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो नोटिस आपका डाउनलोड हो जाएगा और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि नोटिस में क्या क्लियरली दिया गया। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने ये नोटिस डाउनलोड कर लिया है। उसके बाद आप जैसे ही पहला पार्ट पढ़ेंगे तो यहाँ पर दिया गया है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। जी हाँ, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की बात की जाए तो यहाँ पे लिखा गया है आर प्लेस्ड अंडर शेड्यूल 1 ऑफ द नोटिफिकेशन। इस नोटिफिकेशन को आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आप शेड्यूल 1 पर पहुँचेंगे, जहाँ पे कि आप क्लियरली देख पाएंगे कि क्या शेड्यूल 1 के अंडर आता है। ये आपका शेड्यूल 1 है। इसको अगर आप शेड्यूल 1 से कंपेयर कर देख पाएंगे शेड्यूल 1, तो इसमें जो क्लियरली लिखा गया है, मैक्सिमम मार्क्स एक्टिविटी ओनली द पासिंग ऑफ द टेस्ट इज़ मैंडेटरी। और टेस्ट में क्या है, 1 माइल रन इन 10 मिनट्स। और 1 माइल को अगर हम कन्वर्ट करें कल किलोमीटर्स में तो वो आप आसानी से कर सकते हैं। मुझे एक्चुअली अभी याद नहीं आ रहा कि शायद ये 1.4 या 1.6 किलोमीटर एक 1 माइल की रन होती है, वो आपको 10 मिनट्स में कंप्लीट करनी है। तो जो ये टेस्ट आपका कंडक्ट किया जाएगा, ये आपके स्किल टेस्ट के बाद कंडक्ट किया जाएगा। स्किल टेस्ट के बाद आपका जो प्रोविजनल यहाँ पर आपका सिलेक्शन कंफर्म होता है, उसके बाद ये स्किल टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा। इफ़ यू आर सेलेक्टेड फॉर द पोस्ट ऑफ बीआरओ एलडीसी में, अगर बीआरओ में आप एलडीसी की पोस्ट पर सेलेक्ट होते हैं तो उसके बाद आपको ये फिज़िकल एंड्योरेंस फिज़िकल एफिशिएंसी टेस्ट यहाँ पर देना होगा अपने प्रोविजनल सिलेक्शन को कंफर्मेशन में क्लिक करने के लिए। उसके बाद देख लेते हैं कुछ और जो डिटेल्स यहाँ पे दी गई है। फिजिकल स्टैंडर्ड्स की बात की जाए तो यहाँ पर सेलेक्शन शेड्यूल 2 में जो नीचे फिजिकल स्टैंडर्ड्स डिस्कस किए गए हैं वो, और मेडिकल स्टैंडर्ड्स की बात की जाए तो यहाँ पर दिया गया है कुछ मेडिकल स्टैंडर्ड्स जो कि डिस्कस किए गए हैं शेड्यूल 3 ऑफ द नोटिफिकेशन। ये शेड्यूल 1, शेड्यूल 2 और शेड्यूल 3 तीनों ही इसी नोटिफिकेशन में नीचे अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो आसानी से ढूंढ पाएंगे। जैसे कि आगे आप देख पा रहे हैं, ये मेडिकल एग्जामिनेशन एंड मेडिकल टेस्ट के बारे में बात की गई है। तो ये सब जो डॉक्यूमेंट्स है, ये सब आपका स्किल टेस्ट के बाद ही कंडक्ट होगा। पहले आपके जो टाइपिंग टेस्ट होंगे
उसके बाद ही आपका कंडक्ट होंगे। अगर आप बीआरओ की पोस्ट के लिए सेलेक्ट होते हैं तो। अगर आप किसी और पोस्ट के लिए जाते हैं, किसी और डिपार्टमेंट के लिए सेलेक्ट होते हैं, तो आपके लिए ये नोटिस इम्पॉर्टेंट नहीं है। लेकिन अगर आप बीआरओ की एज अ इन बीआरओ सेलेक्ट होते हैं तो आपके लिए डेफिनेटली ये सब जो इनके बीआरओ की तरफ से नोटिस जारी किया गया है, ये सभी आर्किटेक्चर आपको फॉलो करना पड़ेगा। और यहाँ पे अगर आप देख पाएँ कि मेडिकल रीजंस फॉर फिट एंड अनफिट, तो ये सब आप आसानी से पढ़कर समझ सकते हैं कि किस तरीके से आपको मेडिकली फिट अनफिट होने पर भी चांसेस दिए जाएंगे। कुछ आपको टाइम दिया जाएगा कि आप अपने आप को मेडिकली करेक्ट कर सकें, ताकि जो आपका प्रोविजनल, क्योंकि आप मेहनत करके इस स्टेज तक आए कि आपने अपना स्किल टेस्ट भी क्वालिफाई किया, उससे पहले रिटन एग्ज़ाम, और उसके बाद आपने जो डिस्क्रिप्टिव राइटिंग का पेपर दिया था वो क्वालिफाई किया। तो डेफिनेटली डिपार्टमेंट चाहता है कि आप उनके साथ काम करें, क्योंकि आप एक होनहार कैंडिडेट हैं। तो जो कहीं ना कहीं कुछ रियायत ज़रूर देते हैं डिपार्टमेंट्स, ताकि आप उनके साथ काम कर सकें। और जो एक टाइम पीरियड देते हैं पर्टिकुलर, जिसमें कि आप अपने आप को प्रूव कर सकते हैं कि यू आर द बेस्ट पर्सन और आप इस चीज़ के लिए फिट हैं। अगर बात की जाए सर्जरी की, तो हर्निया मसल डिफेक्ट एंड नीरो लिथोमी, ये सब सर्जरीज आपको नहीं होनी चाहिए बिफोर 1 ईयर, 1 साल पहले तक। और अगर ऊपर बात की जाए, यहाँ पर नीचे जाया जाए कैंसलेशन ऑफ कैंडिडेचर, तो अगर कैंडिडेट इज एब्सेंट ऑन द डेट ऑफ रिपोर्टिंग फॉर मेडिकल एग्जाम ड्यूरिंग द मेडिकल टेस्ट और डज नॉट रिपोर्ट टू द मेडिकल रिव्यू विद इन द प्रेस्क्राइब टाइम लिमिट, तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया जाएगा। यहाँ पे एक और बात इम्पोर्टेंट यहाँ पर जहाँ मेंशन करने वाली बात है कि मेडिकल स्टैंडर्ड्स की, तो जो जनरल एग्जामिनेशन है, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया है कि आपकी बॉडी के ऑल प्राइवेट पार्ट्स विल बी एग्जामिन्ड। तो इस चीज़ के लिए आपको रेडी रहना चाहिए। अगर आपको लगता है कि यू आर नॉट वर्दी, कि अगर आप चाहते हैं कि आप ऐसा ना हो, तो शायद आप अपने आप को डिक्लेरेशन से बाहर कर रहे हैं। आप अपनी मर्जी से ही इस जॉब को छोड़ना चाहते हैं तो आप छोड़ सकते हैं। तो ये नोटिस कहीं ना कहीं इसी रिगार्डिंग था कि जो लोग बीआरओ की पोस्ट के लिए जाना चाहते हैं, वो लोग इस फिज़िकल एंड्योरेंस टेस्ट और मेडिकल टेस्ट के लिए तैयार रहें। और जो लोग दूसरी डिपार्टमेंट्स के साथ जाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए नोटिस इतना खास इम्पोर्टेंट नहीं है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो इम्पोर्टेंट लगी तो इसे शेयर ज़रूर कीजिए। और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप जो भी व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप, जो भी ग्रुप पर आप काम करते हैं या शेयर करते हैं, तो वहाँ पर ज़रूर एसएससी के एस्पिरेंट्स होंगे, तो उन पर इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, और ताकि वो सब भी इस लेटेस्ट अपडेट का फ़ायदा उठा सके और अपनी कैरियर चॉइस और अपनी डीवी फिलिंग में चॉइस ऑप्शंस ध्यान से भर सकें। धन्यवाद।